Hello, Namaskar, and a very good afternoon to all the viewers watching our session out there. This is Simran Singh and you are watching this particular live telecast of NCERT on eVidya channel number 9. Besides, we have so many different mediums through which you all can connect with us and you can participate in our live interactive sessions by commenting your queries, your messages and everything you would like to share with us in the comment section of our YouTube channel, that's NCERT Official. So viewers, if you are watching this particular live telecast through television, then here is a contact number which is flashing on your screens. So feel free to give us a call in case of doubts at this number. It is 8800440559 and the official mail ID for class 9 students where you can reach out to us is dth.class9@ciet.nic.in. So you must be willing to know what are we going to discuss for another half an hour. So let me apprise you that the session is for class 9 students. Viewers from any other classes, if you have connected with us and you have any queries, then feel free to raise your queries. So it's a session of social science and the topic that we are going to study today, it's not new to you because it's a continuation of part 1, poverty, and today we are going to discuss on part 2. So, providing us more insights into the conversation, we have with us Shri Sushil Kumar ji. Namaskar sir, good afternoon. Dhanyavaad Simran ji, aur PM eVidya channel dekhne wale sabhi darshakon ka bahut bahut swagat hai. Bilkul sir, aapka bhi swagat karte hain. Is satr mein sir PGT history hain aur Kendriya Vidyalay Asansol, West Bengal mein sthit hain. तो दर्शकों, यदि आपके कोई भी प्रश्न हैं तो वो विभिन्न माध्यम जिनके ज़रिए आप हमारे साथ अपने प्रश्न साझा कर सकते हैं, आप सभी वो जानते हैं। और इससे पहले कि आज की इस चर्चा का आगाज़ करें, G20 से जुड़ी हुई एक विशेष जानकारी हम आप सभी को देना चाहेंगे। We are proud that India assumed the G20 presidency and will convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in this year. That's 2023. The nation is deeply committed to democracy and multilateralism. India's G20 presidency would be a watershed moment in her history as it seeks to play a very important role by finding pragmatic global solutions for the well-being of everyone and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam or the world as one family. So let's get back to our conversation of social science. तो सर आपसे ये निवेदन करते हैं कि पार्ट 1 में हमने पॉवर्टी यानी सबक के अंतर्गत जो भी पढ़ा पहले उसी को एक बार रिवाइज कर लेते हैं और फिर रुक करेंगे आज की चर्चा की ओर। जी बिल्कुल, एक बार आपका पुनः धन्यवाद और निश्चित रूप से जैसे कि बच्चों ने पॉवर्टी का पहला सेशन किया हुआ है, हम लोगों ने बहुत सारे पॉइंट्स पे चर्चा की थी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल विल सी टुडे यू पार्ट द पॉइंट्स वी हैव डिस्कस इन द सेशन वन। बच्चों, in the first session we have discussed that people in our surroundings are facing lot of difficulties. Some people don't have adequate putting facilities, proper sanitation, education facilities. So what is this case known as? Aise log kaun hote hain aur aisi paristhitiyan kya hoti hain, iske bare mein hum logon ne discussion kiya. Is puri paristhiti ko samjhane ke liye दो केस स्टडी का सहारा लिया गया था, वन केस ऑफ अर्बन पॉवर्टी एंड सेकंड केस ऑफ रूरल पॉवर्टी, ग्रामीण क्षेत्र में जो गरीबी है उसके बारे में दो उदाहरण लिया था, एक रामसरण का और एक इलाके से। इन दोनों केस स्टडी को डिस्कस करने के बाद बच्चों को पॉवर्टी का मतलब और उसकी जो पहचान, उसकी विशेषता जो है वो आसानी से समझ में आ गई। उसके बाद हमने डिस्कशन किया था इंडिकेटर्स ऑफ पॉवर्टी, कि आखिर पॉवर्टी की पहचान कैसे करेंगे, कैसे हम कह सकते हैं कि ये लोग गरीब, एंड देन पॉवर्टी को मेजर कैसे किया जाएगा। बच्चों, हम लोगों ने डिस्कस किया था पॉवर्टी लाइन इज द बेस्ट मेथड टू मेजर द पॉवर्टी इन अ कंट्री। सो दीज वर द पॉइंट दैट वी हैव डिस्कस्ड इन द सेशन वन और आज हम इसे ही कंटिन्यू करेंगे। इससे आगे बढ़ते हुए हम कंटिन्यू करेंगे। तो मैम, लेट स्टार्ट। ऑफ कोर्स सर। सो बच्चों, इन द प्रीवियस सेशन वी हैव डिस्कस्ड दैट अ फ्यू कम्युनिटीज और द इंडिविजुअल इन आवर सराउंडिंग डोंट हैव प्रॉपर एक्सेस टू न्यूट्रिशियस फूड, क्लोथ्स, शेल्टर्स, एजुकेशन, सैनिटेशन फैसिलिटीज इटीसी।
these people are considered as poor and this condition is known as poverty. और जैसे कि बात हुई थी इनकी पहचान कैसे थे, how can we recognize these people are poor? There are two major indicators to recognize poor or the case of poverty. One is social exclusion and second is vulnerability. And we have already discussed these two terms in the previous session. Then again, poverty measurement का क्या तरीका होता है? हमने ये भी बात की थी. Poverty का जो measurement होता है, वो poverty line के through किया जाता है. और in India, poverty line is the measurement of poverty line is based on income and consumption level. और बच्चों जैसा कि हमने बात किया था, poverty line is based on income and consumption level. Therefore, different countries adopt different criteria to decide poverty line. सिमरन जी, पिछले सेशन में हम लोगों ने डिस्कस किया था, जैसे इंडिया में बेसिक जो गरीबी की बात करें, पॉवर्टी लाइन में हम देखते हैं कि जो बेसिक नीड्स है अगर उसको हम पूरा कर लेते हैं तो पॉवर्टी लाइन से ऊपर है. लेकिन यूएसए जैसे कंट्रीज, जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं, बेसिकली वहां पे जिनके पास अपनी गाड़ी नहीं होती, ऐसे लोगों को पॉवर्टी लाइन का क्राइटेरिया में लाया जाता है. सो चूंकि इंडिया में इनकम और कंजम्पशन लेवल है, तो अलग अलग कंट्रीज जो है अलग अलग क्राइटेरिया यूज करती है, और इसीलिए वहां पॉवर्टी लाइन कुछ और हो सकता है और किसी दूसरे देश में पॉवर्टी लाइन कुछ और हो सकता है. और यही कारण है कि पॉवर्टी लाइन जो है, इवन हमारे देश में अलग अलग राज्यों में पॉवर्टी लाइन अलग होती है, और वर्ल्ड में भी जो अगर हम बात करें तो जो पॉवर्टी का रेशियो है वो इवन नहीं है. और आज के सेशन में हम यहीं से शुरुआत करेंगे कि डिफरेंट पार्ट में जो पॉवर्टी का जो है रेशियो वो क्या है, हमारे देश के डिफरेंट स्टेट में पॉवर्टी का रेशियो. इसके अलावा हम जानने की कोशिश करेंगे कि व्हाट आर द मेजर रीजंस ऑफ पॉवर्टी. देन वी विल आल्सो ट्राई टू डिस्कस डिफरेंट पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम अडॉप्टेड इन आवर कंट्री टू रिड्यूस पॉवर्टी. ये हमारी सरकार ने निर्धनता को दूर करने के लिए क्या क्या कदम उठाए हैं, कौन कौन सी स्ट्रेटेजीज अडॉप्ट की हैं, इन मुद्दों को भी, इन टॉपिक्स को भी हम आज के सेशन में डिस्कस करेंगे. बच्चों, पॉवर्टी इन द डिफरेंट स्टेट्स ऑफ इंडिया, हम स्टार्ट करते हैं इंटर स्टेट डिस्पेरिटी से. अभी हमने जैसे कि बताया कि पॉवर्टी का रेशियो भारत के भी सभी राज्यों में एक जैसा नहीं है, और ग्लोबल लेवल पे भी पॉवर्टी का रेशियो एक जैसा है. तो वी विल स्टार्ट विद द इंटर स्टेट डिस्पेरिटी. आपको बच्चों एक ग्राफ दिखाया जा रहा है, एक बार डायग्राम दिखाया जा रहा है, और इस बार डायग्राम के थ्रू आप आसानी से समझ सकते हैं कि सम स्टेट्स ऑफ इंडिया आर हैविंग द मैक्सिमम नंबर ऑफ पुअर्स, द मैक्सिमम रेशियो ऑफ पुअर्स. यू कैन सी द डाटा हियर. छत्तीसगढ़, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, झारखंड, बिहार, दीज आर द स्टेट इन विच द नंबर ऑफ पुअर, द रेशियो ऑफ पुअर पीपुल आर मोर देन 40%. इन राज्यों में 40% से भी ज्यादा लोग जो है गरीबी रेखा से ऊपर है. वाइल ऑन द अदर हैंड वी कैन सी हिमाचल प्रदेश, पंजाब, केरला, हरियाणा, अरुणाचल प्रदेश, सॉरी आंध्र प्रदेश, दीज आर द स्टेट्स वेयर पॉवर्टी रेशियो इज ऑलमोस्ट 12 or 13%, लेस देन 13% ऑफ द टोटल पॉपुलेशन. सो द इंटर स्टेट डिस्पेरिटीज वी कैन इजिली ट्रेस थ्रू दिस बार डायग्राम. यानी पूरे भारत में भी पॉवर्टी का रेशियो जो है सभी राज्यों में एक जैसा नहीं है. अब ये बात यहीं पे समाप्त नहीं होती है. इवन रूरल एरियाज में पॉवर्टी का रेशियो और अर्बन एरियाज में भी पॉवर्टी का रेशियो डिफरेंट होता है. सुरेश तेंदुलकर कमेटी की एक रिपोर्ट आई थी, उसमें 1993-94 से लेके 2011-12 तक का रिपोर्ट जो है इकोनॉमिक सर्वे में लास्ट दिखाया गया, 2017-18 का ये सर्वे था लास्ट, जिसमें 11-12 तक का डाटा दिया गया है. आप देख सकते हैं बच्चों कि जो पॉवर्टी का जो रेशियो है और नंबर ऑफ पीपल दोनों दे रखा है. व्हेन वी टॉक अबाउट 1993-94, द रेशियो ऑफ पुअर पीपल इन रूरल एरियाज, इट इज ऑलमोस्ट 50.7%, ऑलमोस्ट 80%, सॉरी 51%, ऑलमोस्ट 51% पीपल वर पुअर इन द रूरल एरियाज in year 1993-94, while in the urban area this ratio was only 32%, and average poverty ratio in India was 45%. In 2004-05 you can see that the ratio of poverty has been declined. In rural areas it has been come down to 42%,
urban area it comes down to 26%, while the total poverty ratio in India came down to 37%. 9-10th में year 9-10 में स्थिति में और सुधार आई. Rural areas में आप देख सकते हैं 34% हुआ, urban area में 21% और total गिर के जो है poverty rate 30% था. 11-12 की डाटा की बात करते हैं बच्चों, you can see rural areas में only 26% people are under the poverty line, while in urban areas it is only 14% people who comes under the poverty line, while the ratio for the entire nation is 22%. Now bachcho, when we compare this ratio to the absolute number, agar hum inko number logon ki sankhya se jodte hain to bachcho ek cheez aapko dekhne ko milega. Aap dekhiye jahan poverty ratio comes down almost 50%, आप देख सकते हैं रेशियो जो है 50% से भी ज्यादा गिरावट आ गई. आप देखिए 93-94 में डाटा 32% था अर्बन एरिया में, जो घट के 14% हो गया. यानी मोर देन 15% पीपल हैव आर अबव द पॉवर्टी लाइन इन ईयर 11-12. ग्रामीण क्षेत्र में भी आप देख सकते हैं ऑलमोस्ट 51% है, जो 26% हो गया. यानी इतने परसेंट लोग जो है पॉवर्टी लाइन से ऊपर आ चुके. लेकिन जब एब्सोल्यूट नंबर की बात करते हैं तो एब्सोल्यूट नंबर में वो डाटा आपको देखने को नहीं मिलता. रूरल एरिया में आप देख सकते हैं 329 मिलियन पीपल जो थे 1993 से 94 में, जो क्या थे बिलो पॉवर्टी लाइन थे, जो डाटा घट के 217 मिलियन हुआ, बट इट इज नॉट एज इट डिक्रीज इन द पॉवर्टी रेशियो. इसी तरह अर्बन एरिया में देख सकते हैं 75 मिलियन पीपल जो थे वो आपको बिलो पॉवर्टी लाइन थे, जबकि 11-12 की बात करते हैं तो ये घट के 53 मिलियन हुआ. सो जो रेशियो में गिरावट दिखती है वो एब्सोल्यूट नंबर में गिरावट देखने को नहीं मिलती. एंड व्हाट इज द रीजन बिहाइंड इट? बिकॉज द पॉपुलेशन ऑफ इंडिया हैज बीन इंक्रीज सिग्निफिकेंट ड्यूरिंग दिस पीरियड. यही कारण है कि रेशियो तो घटा है लेकिन एब्सोल्यूट नंबर में उतना जो कॉम्प्रिहेंसिव चेंज देखने को नहीं मिलता. आइए अब इस डाटा का कंपैरिजन करते हैं डिफरेंट सोशल ग्रुप से या इकोनॉमिक ग्रुप से. बच्चों आप देख सकते हैं कि डिफरेंट सोशल कम्युनिटीज में भी जो निर्धनता का जो रेशियो है वो इक्वल नहीं है. वी कैन सी ए डाटा ऑफ ईयर 2011-12, जो मोस्ट वल्नरेबल ग्रुप से आप देख सकते हैं 11-12 में भी शेड्यूल्ड ट्राइब्स जो हैं रूरल इंडिया के, मोर देन 45% पीपल आर स्टिल अंडर द पॉवर्टी लाइन. इसी तरह अगर हम शेड्यूल कास्ट की बात करें रूरल एरियाज की, तो दे आर आल्सो मोर देन 30%, दैट इज ऑलमोस्ट 31.5% पीपल आर अंडर द पॉवर्टी लाइन, जबकि एवरेज इंडियन पॉवर्टी रेशियो घट के लगभग 20% हो गई, बिलो 22% हो गई है. आप देख सकते हैं एग्रीकल्चरल लेबरर्स की भी बात करें ग्रामीण क्षेत्रों में, तो देख सकते हैं यहाँ भी पॉवर्टी का रेशियो जो है 39.8% है, जबकि कैजुअल लेबरर्स अगर अर्बन एरियाज की बात करते हैं तो दिस डाटा इज ऑलमोस्ट 33%. सो व्हाट दिस डाटा शोस दैट पॉवर्टी रेशियो इज नॉट इवन इन द डिफरेंट पार्ट ऑफ द कंट्री, इट इज नॉट इवन इन अमंग द डिफरेंट सोशल ग्रुप्स ऑफ इंडिया. एक्चुअली अलग अलग सामाजिक ग्रुप या अलग अलग इंडिविजुअल आज भी पॉवर्टी से ज्यादा पीड़ित है, ज्यादा सफर है, जबकि कुछ जो सामाजिक वर्ग हैं उनकी स्थिति कंपेयर टू दिस ग्रुप्स जो है ज्यादा अच्छी है. एंड दैट्स व्हाई दिस ग्रुप आर नोन एज मोस्ट वल्नरेबल. आइए बच्चों अब इस डाटा को हम ग्लोबल पॉवर्टी के सिनेरियो से देखते हैं. एक वर्ल्ड का मैप दिया गया है, इसमें आप देख सकते हैं कि डिफरेंट जो पॉपुलेशन परसेंटेज का दिखाया गया है जो $2 पर डे से नीचे बिलोंग करते हैं. पूरी दुनिया में भी आप देखेंगे ये डाटा आपको इवन देखने को नहीं मिलेगा. इससे जुड़े हुए कुछ जरूरी ट्रेंड्स हैं जो अगले आपको डायग्राम में देखने को मिलेगा. बच्चों आप देख सकते हैं कि किस तरीके से दुनिया के तमाम देशों में पॉवर्टी में गिरावट आई है. आप 2005 से लेके अगर ईयर 2015 तक का अगर हम डाटा देखते हैं तो आप देख सकते हैं in almost all the countries the data of poverty has been declined significantly. देखिए in China poverty ratio was more than 50% in year 2005, जो 2015 में
40% के करीब रह गया। सो लगभग आप देखेंगे कि हर एक देश में पॉवर्टी रेशियो में गिरावट आई है। और एक चीज आपको देखने को और मिलेगा कि जो पॉवर्टी रेट में जो डिक्लाइन आ रहा है 2005 से लेके 2011-12 तक का जो पीरियड है उनमें बहुत ही सिग्निफिकेंट गिरावट देखने को मिलेगी, लेकिन 2013 एंड 14 ऑनवर्ड आप देखेंगे कि पॉवर्टी रेट में जो डिक्लाइन है वो थोड़ा सा फ्लैट लाइन की ओर जा रहा है, थोड़ा स्ट्रेट लाइन की ओर जा रहा है। यानी जो पॉवर्टी में जो डिक्लाइन का रेट है वो ईयर 2005 से लेकर 13 तक बहुत ज्यादा डिक्लाइन रहा है, उसके बाद डिक्लाइन के रेट में थोड़ी कमी आई। आइए आपको नेक्स्ट स्लाइड में समझ में एक्चुअली जो मेजर पॉवर्टी ट्रेंड्स हैं दुनिया भर में उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे कि क्या क्या चेंजेस हम इन सालों में देखे हमने देखा है। मेजर ट्रेंड्स ऑफ ग्लोबल पॉवर्टी, देखिए वर्ल्ड बैंक ने जब हम बात करें कि अंडर एक्सट्रीम इकोनॉमिक पॉवर्टी का जो डाटा जो वर्ल्ड बैंक ने दिया है कि द पीपल हू अर्न्स लेस देन $1.90 पर डे आर कमिंग अंडर एक्सट्रीम इकोनॉमिक पॉवर्टी। और इस आधार पे अगर हम बात करें तो ईयर 1990 से लेके ईयर 2015 के बीच में पॉवर्टी के रेशियो में जबरदस्त डिक्लाइन देखने को मिलेगा। इट हैज बीन डिक्लाइंड फ्रॉम 36% टू 10%, यानी 36% से पॉवर्टी का रेट 10% तक पहुंच चुका। ऑल्दो देयर हैज बीन अ सबस्टेंशियल रिडक्शन इन द पॉवर्टी रेट बट इट इज मार्क्ड विद ग्रेट रीजनल डिफरेंसेस। ये गिरावट तो बहुत तेजी से हुई है लेकिन इसमें काफी रीजनल वेरिएशंस आपको देखने को मिलेंगे, काफी रीजनल डिफरेंसेस आपको देखने को मिलेंगे। इन कंट्रीज सच एज चाइना एंड साउथ ईस्ट एशियन नेशन पॉवर्टी हैज डिक्लाइंड सबस्टेंशियली। साउथ ईस्ट एशियन नेशन हो चाइना हो वहां निरंतरता के रेट में बहुत जबरदस्त गिरावट है। जब हम इंडियन सबकॉन्टिनेंट की बात करें श्रीलंका पाकिस्तान बांग्लादेश जैसे देशों की बात करें तो इन देशों में भी पॉवर्टी के रेट में बहुत जबरदस्त गिरावट देखने को मिली है 2005 से लेकर 2014 के बीच में। दिस डाटा कम डाउन फ्रॉम 34% टू 15.2%। इन सब सहारन अफ्रीका टू पॉवर्टी डिक्लाइन significantly from 40% to in 2018 आप देख सकते हैं 40% आज जो है यहाँ पॉवर्टी का रेट हो गया है, लेकिन आज भी आप देख सकते हैं कि सब सहारन अफ्रीकन नेशंस में आज भी पॉवर्टी का रेट जो है पॉवर्टी का डाटा टू मच हाई। लैटिन अमेरिकन नेशंस की बात करें तो यहाँ भी रेशियो पॉवर्टी में डिक्लाइन देखने को मिला है, जो 2005 में 10% था it is declined to 4% in year 2018. हालांकि एक नेगेटिव चेंज भी दुनिया के डिफरेंट नेशंस की बात करें तो देखने को मिला है, it is a socialist country रशिया। बच्चों कुछ वर्षों पहले तक रशिया जो एक सोशलिस्ट नेशन है वहां ऑफिशियली पॉवर्टी वाज नॉन एग्जिस्टेंट, बट after you can say 2010 onwards 11 onwards poverty resurfaced there। रशिया जैसे देशों में पॉवर्टी ने फिर से पनपना शुरू कर दिया है, ये एक और आपको ट्रेंड्स देखने को मिलेगा। नौ बच्चों अब बहुत ही इंपॉर्टेंट आ जाता है causes of poverty। So there are several reasons of poverty, several causes of poverty। The first reason is British rule, then rural economy, heavy pressure on population, chronic unemployment, underemployment, lack of proper industrialization, social factors, India's economic policy, neoliberal policies and their effect। British rule बच्चों आप लोगों ने क्लास 8 से लेकर क्लास 10 तक लगातार आपने 8 में भी पढ़ा होगा 9th में भी पढ़ा होगा, British colonial policies ने इंडिया के सभी social classes को unemployment की कगार में पहुंचा दिया। And if people will don't have enough employment opportunities, then definitely poverty will resurface in the country। British colonial policies पूरी तरह से जिम्मेदार हैं भारत में poverty को लाने। Then हम बात करते हैं rural economy। बच्चों जिन 90s के बाद आपने देखा होगा लगातार industrialization का process बढ़ा है और इसका एक negative impact भी पड़ा है particularly in the rural areas। ये गांव जो कभी self dependent हुआ करते थे वहां पे स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज हुआ करती थी वो पूरी तरह से क्या हुई डिस्ट्रॉय हो गई, जिसके कारण रूरल इकोनॉमी को एक्सपेंड करने का ऑप्शन नहीं मिला, पॉवर्टी लगातार।
हैवी प्रेशर ऑफ पॉपुलेशन, आई थिंक इसको बताने की आवश्यकता नहीं है मुझे। आप लगातार पढ़ते जा रहे हैं, लगातार बात आ रही है, पॉपुलेशन पॉलिसी को लाने की बात चल रही है लगातार, ताकि पॉपुलेशन को रेगुलेट किया जा सके और हमारे पॉपुलेशन को एक लाइबिलिटी के रूप में इस्तेमाल ना करके हम उसको एक रिसोर्स के रूप में इस्तेमाल कर सकेंगे जब हम पॉपुलेशन को रेगुलेट कर सकें और तभी पॉवर्टी पे भी नियंत्रण हम कर पाए। क्रॉनिक एम्प्लॉयमेंट एंड अंडर एम्प्लॉयमेंट, बच्चों क्रॉनिक एम्प्लॉयमेंट की अगर हम बात करें, कई बार तो जो इकोनॉमिक पॉलिसियां होती हैं वो जिम्मेदार होती हैं और कई बार क्या होता है जो हमारी पॉपुलेशन लगातार बढ़ रही है तो इन द रेशियो ऑफ इंक्रीजिंग पॉपुलेशन द रेशियो ऑफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज नॉट ग्रोइंग एंड दैट्स व्हाई दिस टाइप ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट इज नोन एज क्रॉनिक अनएम्प्लॉयमेंट। तो जब एम्प्लॉयमेंट ही नहीं मिलेगा तो निश्चित रूप से क्या होगा, पॉवर्टी बढ़ेगी। और अंडर एम्प्लॉयमेंट, बच्चों आप लोगों ने पढ़ा होगा कि एग्रीकल्चर सेक्टर में बेसिकली जो है अंडर एम्प्लॉयमेंट की स्थिति या डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट की स्थिति जन्म लेती है। देन इंडस्ट्रियलाइजेशन की जब बात करें वो भी प्रॉपर नहीं है और इसका परिणाम क्या हो रहा है आप देख सकते हैं, कुछ इंडस्ट्रीज इतनी तेजी से एक्सपेंड कर रही है, इतनी तेजी से बढ़ रही है जिसके कारण इकोनॉमिक गैप बढ़ता जा रहा है। ये इंडस्ट्रीज बहुत तेजी से अर्न कर रही हैं लेकिन शेयर ऑफ इनकम डिफरेंट क्लासेस को नहीं मिल रहा है। सो प्रॉपर इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं होने के कारण भी निर्धनता लगातार बढ़ रही है। सो बच्चों दीज आर द मेजर कॉजेज ऑफ पॉवर्टी। अब एक्चुअली जो है हम बात करेंगे कि पॉवर्टी को दूर करने के लिए भी क्या क्या कदम उठाए गए हैं, इसलिए मुझे लगता है नेक्स्ट टॉपिक में हम इस पर चर्चा कर लेते हैं। बिल्कुल सर, यहाँ मैं अपने दर्शकों को ये भी बताना चाहूँगी कि इस सत्र में हमारे पास 2 से 3 मिनट का समय अभी शेष है, तो हमारे सवाल अपने साथ ज़रूर आप साझा करिए जो भी आपके सवाल हों। जी मैम, बच्चों जो आपने 2 केसेस पढ़े थे लाखा सिंह का और एक जो 2 केसेस पढ़े थे आपने राम शरण का, तो उसमें आप देखेंगे कि जो रूरल अनएम्प्लॉयमेंट जो था उस स्थिति में रूरल पॉवर्टी के केस में वहां के लोगों को, ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। सबसे बड़ी प्रॉब्लम उनके सामने होती है लैंडलेसनेस की, अनएम्प्लॉयमेंट की, साइज ऑफ फैमिलीज की, इलिटरेसी की, माल न्यूट्रिशन, चाइल्ड लेबर एंड हेल्पलेसनेस। ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को हेल्पलेसनेस की बहुत तेजी से झेलनी पड़ती है। इसी तरह अगर अर्बन एरियाज की प्रॉब्लम की बात करें तो वहां पे सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है प्रॉपर हाउसिंग फैसिलिटी। शहरों में किराया इतना ज्यादा होता है कि गरीबों को रहने के लिए प्रॉपर हाउसेज नहीं मिल पाते, साथ ही साथ उनको स्लम बस्तियों में रहना पड़ता है जिसके कारण उनको अनहाइजेनिक एनवायरमेंट मिलता है, उनको सोशल सिक्योरिटी स्कीम तक उनकी जो एक्सेस भी सही से नहीं हो पाती है, इसके अलावा उनके पास लैक ऑफ अपॉर्चुनिटी क्वालिटी है एंड एजुकेशनल सर्विसेज भी जो है नहीं मिल पाते। नाउ कम टू द लास्ट टॉपिक, स्टेप्स टेकन टू रिड्यूस पॉवर्टी। क्या क्या किया जाता है गरीबी को दूर करने के लिए और सरकार ने क्या क्या कदम उठाए। सबसे पहले टारगेटेड इकोनॉमिक ग्रोथ। देखिए बच्चों, सरकार लगातार प्रयास करती है एक टारगेट बनाने के लिए जिसके द्वारा गरीबी को गिराया जा सके, कम किया जा सके। बच्चों अभी कुछ ही समय पहले हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 75th जो एनिवर्सरी थी हमारे इंडिपेंडेंस डे की, उसमें उन्होंने ये घोषणा की थी कि आने वाले 25 सालों में जब भारत की स्वतंत्रता की 100वीं वर्षगांठ मनाई जाएगी तो उन्होंने पंच प्रण लिए हैं जिसके तहत। बिल्कुल सर, सर बहुत महत्वपूर्ण जानकारियां आपने आज हमारे साथ साझा की हैं, पॉवर्टी से जुड़े हुए अलग अलग आयाम आपने प्रस्तुत किए हैं हमारे सभी दर्शकों के लिए, पर सर समय की अपनी पाबंदियां हैं इसलिए हम सत्र को आगे नहीं बढ़ा पाएंगे। आपका धन्यवाद करना चाहेंगे हमारे मार्गदर्शन के लिए और आज हमारे साथ जुड़ने के लिए, धन्यवाद। धन्यवाद। जितने भी दर्शक हमारा कार्यक्रम देख रहे हैं आप सबका भी धन्यवाद। और इस सत्र को विराम देने से पहले G20 से जुड़ी हुई एक विशेष जानकारी एक बार फिर से आप सभी के लिए। वी आर प्राउड दैट इंडिया अज्यूम द G20 प्रेसिडेंसी एंड विल कन्वीन द G20 लीडर्स समिट फॉर द फर्स्ट टाइम इन द कंट्री इन 2023। द नेशन इज डीपली कमिटेड टू डेमोक्रेसी एंड मल्टीलेटरलिज्म। इंडियाज G20 प्रेसिडेंसी वुड बी अ वॉटरशेड मोमेंट इन हर हिस्ट्री एज इट सीक्स टू प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल बाय फाइंडिंग प्रैग्मेटिक ग्लोबल सॉल्यूशंस for the well-being of everyone and in doing so manifest the true spirit of Vasudev Kutumbakam or the world is one family. Stay connected to NCRT official and keep watching Evidya channels. We'll be right back within few minutes. Namaskar. Thank you.